बेबी तुम यहाँ पर स्कूटी चला रहे हो? ओ ये देखो कितना ब्यूटीफुल गाड़ी। ओ तो गाड़ी है यार, मैं स्कूटी कह रहा था। ये तो बड़ा ब्यूटीफुल गाड़ी है। ओ गाइस ये देखो, वाह ये देखो बेबी गाड़ी चला रहा है। जल्दी जल्दी चैनल को इसलिए सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलो गाड़ी चला रहा है हमारे बेबी। चलो बेबी गाड़ी को लेकर चलो। ये देखो हमारा बेबी गाड़ी को लेकर जा रहा है गाइस। ये देखो वाह ब्यूटीफुल। ओ भाई साहब क्या आपने भी पहले देखा गाड़ी चलाते हुए बेबी को? ओ गाइस यहाँ पर भी देखो। ओ यहाँ पर भी ये देखो गाइस, ये देखो ये क्या है? ओ ये तो एलिफेंट है। ओ ये तो मैजिक वाला एलिफेंट है। ओ तो मैजिक भी करता है, म्यूजिक भी करता है। ओ गाइस और इधर देखो यहाँ पर बेबी का बैग पड़ा हुआ है। चलो बेबी का बैग बेबी को दे देते हैं, यहाँ पर रख लेते हैं। चलो तुम बेबी अपना बैग यहाँ पर रखो। ओ तुम जाओ, तुम इधर जाओ। चलो चलो जाओ, तुम जाओ, तुम इधर से इधर जाओ। ओ बेबी गिर गया यार। बेबी को ऐसे कर लेते हैं, तुम ऐसे बैठो यहाँ पर। ओ बेबी को घर भेज देते हैं। चलो बेबी तुम घर जाओ, यहाँ पर घर जाओ, जाओ घर। चलो बेबी को घर भेज देते हैं। चलो तुम जाओ जाओ बेबी। और ये देखो ये तो म्यूजिक वाला एलिफेंट है। चलो इसको पहले ऑन कर लेते हैं। चलो गाइस चलो इसको ऑन कर लेते हैं। चलो गाइस हमारा मैजिक वाला एलिफेंट ऑन हो गया। ओ देखो गाइस ये देखो कैसे चल रहा है। ये देखो किधर जा रहे हो? ओ वाह गाइस इधर देखो, वाह ये तो फिश लटका हुआ है। ओ एलिफेंट भी इधर जा रहा है। और ये देखो यहाँ पर बेबी का ताज बेबी को दे देते हैं। चलो यहाँ पर रख देते हैं इसको। और ये देखो एलिफेंट कैसे जा रहा है। वाह गाइस ये देखो इधर देखो शार्क फिर रहा है। ये देखो शार्क इधर फिर रहा है। और ये देखो कछुआ कछुआ तैर रहा है और फिश यहाँ पर लटका हुआ है। ये देखो ऐसे। ये देखो गाइस वाह ये तो टुक है। ये देखो टुक पलट गया। ये देखो कैसे पलटा हुआ है टुक। और देखो और इधर देखो ये देखो फिश तैर रहा है गाइस। वाह लुक एट दिस गाइस ब्यूटीफुल। और यहाँ पर देख पहले चलो कुछ खुदाई कर लेते हैं। ये देखो गाइस चलो निकालते हैं। वाह ये देखो गाइस वाह कितना लग्जरी का। चलो इसको यहाँ पर रखते हैं और खड्डे को भर लेते हैं और गाड़ी को यहाँ से ऐसे लेकर चलते हैं और उसको यहाँ पर छोड़ देते हैं। और गाइस चलिए वाह गाइस ये देखो वाह। ओ ये तो छोटा भी, ओ छोटा हेलीकॉप्टर भी है यहाँ पर। तो और इसको पहले इसको उड़ा कर देखते हैं। और इसको ऐसे यहाँ पर उड़ता है, इसको यहाँ पर ऐसे। ओ बीच में तो पानी आ गया। चलो इसको पानी में छोड़ देते हैं। तो पानी वाला हेलीकॉप्टर है वैसे। ये देखो कैसे तैर रहा है। चलो इसको यहाँ से ऑफ कर देते हैं ऐसे और इसको यहाँ पर रहने देते हैं। और अब बड़ा वाला हेलीकॉप्टर को लेकर चलते हैं गाइस। ये देखो ओ गाइस ये देखो देखो कैसे चल रहा है। और इसको यहाँ से फिश के ऊपर से होते हुए यहाँ पर रहने देते हैं। चलो चलो चलो। और ये देखो पीछे, ये देखो गाइस ये क्या है? ये तो काऊ है, जंगल के तरफ जा रहा था। चलो इसको इधर लाते हैं। चलो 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 इसको पानी पिला देते हैं गाइस। चलो तुम पानी पियो इधर। चलो गाइस ये देखो कैसे पानी पी रहा है हमारा काऊ। चलो पानी पियो। चलो इसको यहीं पर रहने देते हैं। और चलिए एक गाइस ये देखो यहाँ पर गन है। गन को ऐसे और फिश को मार देते हैं। चलो टिशुम टिशुम टिशुम। चलो फिश को गोली मार दी। चलो इस गन को भी यहाँ पर रख देते हैं। और इधर देखो गाइस ये देखो ये क्या है? ये तो कैट है, स्कूटी चला रहा है। चलो इसको भी यहाँ से ऐसे यहाँ पर और ऐसे चला देते हैं, ऐसे यहाँ पर रहने देते हैं। और ये देखो ओ डायनासोर, डायनासोर के पास बेबी। बेबी तुम यहाँ पर डायनासोर के पास। और चलो डायनासोर को चला कर देखते हैं गाइस। चलो इसको यहाँ से नीचे की तरफ से ऑन कर लेते हैं। ये देखो गाइस ये देखो गाइस कैसे चल रहा है। और बेबी को ऐसे यहाँ पर और बेबी को डायनासोर के ऊपर बैठा देते हैं। चलो बेबी ऐसे चलो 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 चलो। ये देखो हमारा बेबी कैसे जा रहा है और इसको यहाँ पर रख देते हैं। चलो ओ बेबी तो गिर गया यार। चलो बेबी को डायनासोर के पास ऐसे यहाँ पर बैठा देते हैं। तुम यहाँ पर बैठो डायनासोर को ऐसे यहाँ पर। ये देखो गाइस ये देखो कैसे चल रहा है। ये देखो टांगों को कैसे हिला रहा है। ओ चलो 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 चलो। वाह गाइस ये देखो लुक एट दिस गाइस ब्यूटीफुल। और बेबी भी देख रहा है इधर गाइस। ये देखो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। और चलो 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 इसको यहाँ से ऑफ कर देते हैं पहले। चलो ये देखो इसको यहाँ से यहाँ पर रहने देते हैं। चलो आगे चलते हैं, देखो कुछ मिलता है। चलो पहले यहाँ पर कुछ खुदाई कर लेते हैं गाइस। चलिए चलिए चलिए। ओ गाइस ये देखो वाह ये क्या निकला है? ये तो सीएनजी ऑटो। वाह सीएनजी ऑटो निकला है। चलो इसको भी यहाँ पर रख लेते हैं। और इधर देखो गाइस ये क्या है? ये तो बैंडे वाला टॉयज है, डांसिंग टॉय। चलो इसको भी ऑन करते हैं इधर। और ये देखो डांस करने लग गया। ये देखो कैसे डांस कर रहा है गाइस। वाह ब्यूटीफुल। वाह भाई साहब वाह। चलो चलो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। लाइक ये अंगूठा वाला देखो, अंगूठा दाब देना जरूर यार प्लीज प्लीज। चलो चलो चलो। ये देखो हमारा डांसिंग टॉय भी कह रहा है अंगूठा दाब के वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए गाइस।